दोस्तों आज जानेंगे डेरिफाइलिन इंजेक्शन के बारे में, जो कि एक 2 ml का एम्पूल होता है। तो ये किस किस बीमारी में हम इसका यूज करते हैं और क्या इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं और कौन कौन से इसके अंदर कंटेंट दिखाए गए हैं, इसी के बारे में हम बात करते हैं। तो गाइस पहले इसके बात कर लेते हैं इसके कंपनी की। तो ये जेडस कंपनी का आपको देखने को मिल जाता है और ये 2 ml का एम्पूल होता है। और बात करते हैं इसके कंटेंट की, तो इसके अंदर आपको इंजेक्शन के फॉर्म में एस्ट्रोमाइसिन